क्या बिना आंखें बंद किए छींकना मुमकिन है? कभी सोचा है ऐसा क्यों होता है? आइए जानते हैं। नंबर 5, छींक एक रिफ्लेक्स है, यानी जब शरीर अचानक बिना सोचे कोई तय रिएक्शन करता है। नंबर 4, छींकते वक्त ट्राइजेमिनल नर्व एक्टिव होती है, जो नाक, आंख और चेहरे की कुछ मांसपेशियों को कंट्रोल करती है। नंबर 3, नाक से आने वाला तेज प्रेशर आंखों की नसों को भी ट्रिगर करता है, इसलिए पलकें अपने आप बंद हो जाती हैं। नंबर 2, कुछ लोग कोशिश करते हैं आंखें खुली रखकर छींकने की, लेकिन ये लगभग नामुमकिन है क्योंकि पलक बंद होना एक इनवॉलंटरी रिफ्लेक्स है। नंबर 1, आंखें छींकते वक्त इसलिए बंद होती हैं ताकि हवा, प्रेशर या छोटे कण आंखों में न जाए, यानी ये शरीर की खुद की प्रोटेक्टिव एक्शन है। शरीर का ये ऑटो प्रोटेक्शन मोड आपने कभी नोटिस किया?